संभल में सरकारी जमीन पर कब्जा, मस्जिद, मदरसा, मकान और दुकानें सब कुछ बना दिया गया और अब प्रशासन एक्शन मोड में है। सबसे बड़ा सवाल, क्या अब बुलडोजर चलेगा और अगर चलेगा तो कब? उत्तर प्रदेश के संभल में करीब 3.5 बीघा सरकारी जमीन, जी हां, सरकारी जमीन, जिस पर जांच में क्या मिला? मस्जिद, मदरसा, मकान और दुकानें, यानी पूरा का पूरा कब्जा मॉडल। प्रशासन की पैमाइश में साफ हुआ, यह जमीन सरकारी रिकॉर्ड में दर्ज है, लेकिन जमीन पर बना दिया गया पूरा ढांचा। अब सवाल ये, क्या यह अवैध है? अगर अवैध है तो कार्रवाई कब? संभल प्रशासन पहले भी कई बार एक्शन ले चुका है। अवैध मस्जिदें हटाई गईं, मदरसे पर बुलडोजर चला, कोर्ट ने भारी जुर्माना तक लगाया, यानी मैसेज साफ है, सरकारी जमीन पर कब्जा बर्दाश्त नहीं होगा। लेकिन क्या तुरंत बुलडोजर चलेगा? जरा ये समझिए, पहले नोटिस, फिर जवाब का मौका, फिर कानूनी आदेश और उसके बाद एक्शन, यानी प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही बुलडोजर चलेगा। लेकिन बड़ा सवाल, क्या इस बार भी कार्रवाई उतनी ही तेज होगी? अब इस मामले में दूसरी तरफ से भी दावे सामने आ रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये निर्माण पुराने हैं, कुछ जगहों पर वक्फ जमीन होने का दावा, लेकिन प्रशासन और कोर्ट का साफ रुख, सरकारी जमीन तो सरकारी ही रहेगी। धार्मिक ढांचा बनाकर कब्जा वैध नहीं हो सकता, यानी कानून का सीधा संदेश, कब्जा चाहे किसी भी नाम पर हो, हटेगा जरूर। संभल में अचानक ये कार्रवाई क्यों तेज हुई? सैकड़ों अवैध निर्माण चिन्हित, लगातार अभियान, पहले भी विवाद और तनाव, यानी प्रशासन अब कोई ढील देने के मूड में नहीं। और यही वजह है कि हर अवैध निर्माण अब रडार पर है। तो संभल में सरकारी जमीन पर बने ढांचों पर घिरा शिकंजा, प्रशासन तैयार है, कार्रवाई तय है, अब बस इंतजार है नोटिस का, आदेश का और शायद बुलडोजर का। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहां भी खड़ा होता है, क्या यह कार्रवाई पूरी तरह निष्पक्ष होगी और क्या इससे अतिक्रमण पर ब्रेक लगेगा?